वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो भाई साहब आज की वीडियो में 3D क्लास ड्राइविंग की ड्राइव लेके आ गए हैं। भाई साहब व्यू चेक करो यार, गेम का बहुत ज़बरदस्त किस्म का व्यू है। तो भाई जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाके सब्सक्राइब कर लो ताकि मज़ीद वीडियोस भी आप तक पहुंचते रहें। और अभी रिंग रोड पे हम मौजूद हैं। You have passed the entrance office. क्या बात है, टोल Drive प्लाजा में क्रॉस safely. कर लिए। It is a speed limit enforcement of 100 kilometers ahead of about 200 meters. It has been processed सिटी में normally. हम वहाँ पे जा रहे हैं और देखते हैं नीचे क्या सीन है। ट्रेन भाई देखो, ट्रेन सामने जा रही है, वो हो गई ट्रेन। अरे भाई साहब एक्सीडेंट हो गया यार, यहाँ से मुड़ेंगे पीछे को। सामने भी एक ट्रक आया हुआ है, इसको भी जाने देते हैं। गाड़ी डैमेज होगी यार, चलो कोई बात नहीं यार। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अगर वीडियो अच्छी लगती है तो भाई लाइक कर दिया करो, कमेंट भी किया करो और मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे साथ जुड़े रहो। तो भाई ड्राइविंग अभी काफ़ी अच्छी है। तो भाई वापस गाड़ी के अंदर बैठने की कोशिश कर रहे हैं। You have passed the entrance office. Drive safely. It is a speed limit enforcement of 100 kilometers ahead of about 200 meters. भाई यहाँ से हम जाएंगे नीचे सिटी में। तो भाई सिटी की तरफ जा रहे थे, हमारा हो गया एक्सीडेंट। तो अभी एक्सीडेंट से बचा के थोड़ा सा जाएंगे पीछे, रिवर्स करेंगे, रिवर्स करके जाएंगे आगे की तरफ। देखते हैं कि यहाँ क्या सीन है। It has been processed normally. फिर नीचे की तरफ जा रहे हैं, पर फिर देखते हैं कि अब हमारी ड्राइविंग कैसी रहेगी। क्या बात है, यहाँ से तो अच्छा उतार लिया।